गुड मॉर्निंग गाइस और वेलकम बैक टू माय चैनल। और आज हम जा रहे हैं पुष्पा 2 का लोकेशन में, जहाँ पे वो शूट आउट हुआ था। शूट आउट नहीं हुआ, जहाँ पे क्या हुआ था, जहाँ पे शूटिंग चल रहा है। वेलकम बैक टू आवर चैनल गाइस। आज हम जा रहे हैं पुष्पा 2, जहाँ पे शूटिंग हो रहा है, वहाँ पे जाएंगे और देखेंगे क्या चल रहा है। मिलते हैं इन द सेट्स। B-roll B-roll रोंद आधार कार्ड अभी हम पहुंच गए हैं चित्रकोंडा का ये छोटा टाउन है। छोटा नहीं, छोटा हेडक्वार्टर है। ब्रेकफास्ट कर रहे हैं, कैसा लग रहा है? ये हमारे नाना है, चित्रकोंडा के फेमस नाना है। और अभी हम कहाँ जा रहे हैं सर? हम जा रहे हैं उड़ीसा का एंड में, आंध्रा डिस्ट्रिक्ट में गुंजीवाड़ा वाटरफॉल। अच्छा, जहाँ पुष्पा 2 का शूटिंग चल रहा है। अच्छा ठीक। हम लोग फिल्म से पहले ही तुमको वो सीन दिखा देंगे, जस्ट वेट करो और 1 घंटा 1.5 घंटा करीब। ओके गाइस, मिलते हैं। बेस्ट ऑफ लक, मिलते हैं।
आसीचु वर्तमान रुहतु। दमन करी दमन मूवी शूटिंग जगह बुलेट एम्बुलेंस जानबाई पीएससी ए पीएससी टा हमर दमन मूवी रे देखाई हाँ हाँ हीरो जो डॉक्टर थिले ए पीएससी रे से पोस्टेड थिले चलंतु भीतर को देखि देबा कोन थिला बुलेट में एम्बुलेंस बुलेट एम्बुलेंस एरा विछिन्नांचल एरा कोन विछिन्नांचल एरिया पे एटा हला हमर एम्बुलेंस ता बुलेट एम्बुलेंस एटे भितर कोई बार एडी पूरा फैसिलिटी दिया है कोई मरा हुआ तो नहीं है ले रे भाई पक्का नहीं सको फोटो आरो जो सीट भी अच्छी आरो नहीं बोले पड़ेगा कम ऑन कम ऊपर होते नेक्सॉन में ऑफ रोडिंग एक में लगा हाँ भाई ऐसा ये झड़े वो ए सिंगल को मारिया पे होती रे सेटा नहीं पोतरो संगे नहीं मारंतु ओ जाओ बाजला मैंने प्राइस ये खाई भी दवा गुंजीवाड़ा पहले हमर गुंजीवाड़ा एडा झरना दुटा गुंजीवाड़ा झरना हां गुंजीवाड़ा गुंजीवाड़ा ताराबु सीटा ताराबु सीटा नहीं हमर गुंजीवाड़ा अछि सीटा ओहो गुंजीवाड़ा ताराबु हमर जमी लागि ताराबुटा ऊपर आउ गुटे पड़े अछि झरना टिके तल गोटे अछि हां छोट अच्छा छोटटा माने को सेवा केबे देखलो तमे 2,000 years later.
ये है गुंजीवाड़ा। वाटरफॉल चाइना का एंड में है। ये है गुंजीवाड़ा और हम पहुंच गए हैं अपने लोकेशन पे। अभी जाएंगे, वाटरफॉल है यहाँ पे, देखेंगे। और पुष्पा 2 का शूटिंग यहीं पे हुआ है, देखते हैं। अरे मोती तो कोई ग्लास कल रात को बारिश हुआ है शायद, इसलिए पानी थोड़ा मड्डी हो गया। ये हम एंट्री कर रहे हैं। बारिश हुआ है, देखिए मिट्टी भीगा है फिर। ऑफ रोडिंग। ये क्या मिल रहा है? कौन कौन होची नाला होची तार पर यार काड़ा होची बड़ा पकुड़ी होची केते रहा कोल्ड ड्रिंक होची किछि अच्छी बड़ा बड़ा बटल नहीं बड़ा टा नहीं नहीं छोटा सांडा छे এটা কোন দেশি মাল नायर नहीं चले দেশি মাল দেশি না नहीं कोल्ड ड्रिंक्स कोटा थी है ना ठंडा तो नहीं ठंडा झरना पानी ठंडा है एतिया का उसमें बुड़ाना पड़ेगा एतिया धर दबा किस करो आ अलगा किसी नहीं एटा का कोड़े दे अब बॉटल ठंडा ठंडा नहीं होंडा नहीं तेलुगु చెప్పు इधर लेगा పెద్ద పెద్ద పోటా तेलुगु की पेद्दा नहीं कूलिंग अलग अलग दे एटा नालगु चोरी दियो चोरी किन्ने भी ते ओडिया भी सीखो इंडिया में आंध्रा नहीं, ऐसा नहीं बोलने का। हम इंडियन, नॉट आंध्रा ओडिया तेलुगु। मैं इंडियन। ఇది చకనా తీసుకో चकना తీసుకో ఇది తీసుకో పకోడీ ఎटा हां एटा भी नहीं थी वहां नहीं वाला वो पकड़ ना हां एक गरम और दुकान अछि हां और से तळे करथि बरा है नहीं चाउमिन सेंटर केते हमर काट दियो हां टिकट काट देलो बाबू केते लगरू हां 9 जण केते लोग कोन 2 लोग तो तमर मोर तो तमर बडे 5 जण पडे पुरदा टेकले झरना दिसु हला लेडीज को नहीं नहीं ओनली जेंट्स ओनली बैचलर सब आप करो ओ खड़ा कहीं ये देखो क्या जगह है अभी हाँ इधर से ड्रोन लेते हैं यहाँ से लोग फॉलो करके ड्रोन लेते हैं यही मजा है लेना आगे सेटअप कर दो देववाली में अच्छा अक्टूबर नवंबर यहाँ पे अक्टूबर नवंबर तो इधर आने का फेवरेबल टाइम है अक्टूबर और नवंबर। अक्टूबर नवंबर में इधर आइए तो इनके टाइम तो बहुत लगेगा और ये व्यू का मजा ले सकते हैं आप। हिडन ब्यूटी ऑफ ओडिशा आंध्र प्रदेश उधर चलो उधर आगे आगे चलो। अभी इतने सारे सब्सक्राइबर मिल गए आपके।
Speaker. Hope I'll make it out of here. कैसा है व्यू? लाइक, प्लीज सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब. ଚାଲନ୍ତୁ ମୁଁ ଧରୁଛି ଚାଲନ୍ତୁ ନିଶା ରାତି ବାସ୍ चल पकड़ हाथ ये हाथ पकड़ हाँ पर ये रखो बाय रुकेगा नहीं साला. धक्के चले आया क्या स्लिप बनाया क्या? भरो पता नहीं मैं और देखा नहीं हूँ लास्ट पर चल रुक
अभी पानी वाला स्लो मोशन में लेना है। वो जो वीडियो देखे थे ना, गोप्रो का बैटरी लेना था। हाँ ठीक है, 45% है। देख रहे हो कैसे जा रहे हैं हम लोग पूरा। याला डेंजर है, याला डेंजर है। स्पीकर धरिक जाऊँ सर, पूरे चढ़ी जातु से स्पीकर रखी दिंतु। बहुत हेवी थी वो सेटा स्पीकर। हाँ से वही तो सर रुहतु सर बहुत बाबा रुक जा बाबा ना ना आपण सॉक्स काढंतु सर सॉक्स काढंतु आपण सॉक्स रे बेसी स्लिप होबो ना ना सेपटे चढ़ी हबनी चढ़े कैसे भाई? यहाँ से चढ़ लो, एटा का मेन। एटा ही मेन। यही वाला मेन है, देख लो कैसे कैसे जाना है। भीतर पड़े तोड़े। अरे भीतर समझते जाओ चलते मु देखली। चल भीतर रास्ता আছে मु देखली समझते जाओ चले। सर गिटार फोन दो। गिटार सर नहीं भीतर ना। जाओ समझते है भीतर उधर से नहीं है ये यहाँ अंदर से ना भीतर था। हाँ। चलो क्या है यार है साला जो होगा देखा जाएगा। झुकेगा नहीं मैं रुकेगा नहीं साला सर चलो तू बाटो दे देना भाई आई एम नॉट ए सुपरमैन ह्यूमन शक्तिमान सॉरी नहीं चलो तू कहाँ से जाना सही रहेगा यहाँ चलो यस एक सपोर्ट में भी एक को बड़ा दे भी आराम से चलो तू ई भाई चलो आर्मी मैन तू उधर से जा मैं इधर से जा नहीं इधर से ऊपर से जाऊंगा तो ट्रेकिंग अलग नहीं तू आ मेरा ले भाई तेरा चश्मा आगे धर दियो मैं चश्मा धरता हूं ए बुलडोजर सीधा रे। सर अटकी जी में सर उसकी जीवी को ना सर चलो तू सर सर चलो तू पीछे सपोर्ट हो जाएगा। चलो तू होगा जुगेगा नहीं साला पुष्पा धीरे रोज एक तो ये हाथ पे Yes, you can. हाँ दी साइड सपोर्ट दरकार दी साइड हाँ चलिए होगा
आता माझ्या चला गेला रे सापणार आता देऊ रहू ना देखो देखो इसको इसको देखो परफेक्ट एग्जांपल ओहो मैं ऊपर से जा रहा हूँ ले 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 मैं ऊपर से जा रहा हूँ लिटरली बता रहा हूँ भाई साहब भाई आप दीपा ने 5 मिनट हुए हमारे क्या बोल रहे हैं सर क्या बोल रहे हैं जन्नत है यार जन्नत मेहनत का फल मीठा नहीं मतलब स्वीटेस्ट होता है आज पता चला 10 ग्राम पसीने की कीमत ये जन्नत तुम क्या जानो really awesome हौसला होती नहीं आओ दीपा नहीं बढ़िया फोन जीवा जीवा सर जीवा जीवा सर चलो दीपा दीपा कौन पहुंची गलु सर हाँ इसी तो था बात लेते हुए हसन तो सर शाहरुख खान पहले इधर से जा नहीं पाएंगे इधर से आ नहीं पाएंगे क्या बात कर रहा है भाई इधर से आना है इधर से देखो यार 20 मिलियन व्यूज तो बनता है क्या बोलती पब्लिक सर सर चमकी आएगी सपोर्ट है सर I can do it. तो हाथ दीजिए हाथ दीजिए हाथ दीजिए हाथ दीजिए ना Come on! Come on! Whoa! The whole crew is here! You look like कमाल हो गई नी मेरे नाल हो गई थोड़े तेनू वेखिया सी चिट्टे रंग दी ते हुण तेनू वेखिया तू लाल हो गई एक दस गोरी कमाल हो गई नी मेरे नाल हो गई ना तू रख थल्ले नी मेरे जिने उत्ते रख तेरी
what you're thinking when you're alone. Cause I'm wishing I could call on the phone. Talk to your wife through the middle of the night. Cause I think I've been watching you. Good, good. Leave. बोला पारेगो तुम तो आउटडोर कोई इच्छा हां तेरा हां इस वाटर नेट बढ़िया ले बस रखो मारो पठा गुड ओके बढ़िया गेम कोई दोनों बढ़िया रे गुड आ रे हां बढ़िया ऐ शाबाश जी बैक ले बैक ये पार को नहीं पर बैक गुड एटा रोटेशनल सर्विस है भूली हुआ देखी बैक रेडी बैक माटो गुड आराम से बैक आराम से हां वेरी गुड लेफ्ट हां कैसी बाबू हां खेलवा के केते पकेवा गो ओके बैक लेफ्ट बैक गुड लेफ्ट छोड़ मारो मुझे शाबाश Oh, very good. Okay, back. Left. आउट Oh, बंदे डबल रॉक oh, nice. बंदे डबल
हाँ बॉडी Okay. Back. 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 आराम से Oh. आए दे Sorry. गोली लगाना पूरा तवा गरम ये वाला So we are the winner. Photo winner. Winner ke? Yes. Winner chicken dinner. Yeah, एंदे ए विनर वाला फोटो काटिगा Video. क्या किया था बाबू विनर कौन है আছে फोटो काटी बनावे Video. नहीं ना विनर लोग है खाली वीडियो Winner out कर रहे दोनों पकड़ आजा बाबा विनर नाम है Ready? बोलता बा आसा भणजा नहीं तुम्हें लूजर नहीं आसा ओनली विनर हम लोग इतना ही है Winner chicken dinner. विनर Setu. चलिए आपसे विदा लेते हैं और मिलते हैं अगले वीडियो में।